الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار، وصلى الله على النبي المصطفى المختار وعلى آله وصحبه الأخيار. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللہ کی توفیق سے آج کے سیشن نمبر 18 میں ہم کتاب الزکات کو مکمل کریں گے، دو احادیث پڑھ کر اور کتاب الصیام کو شروع کریں گے. تو امام صاحب جو اس کتاب کے مصنف ہیں، عمدۃ الاحکام، جس کے اندر احکام و مسائل کی 400 سے زائد احادیث کو جمع کیا گیا، جو ساری کی ساری صحیح بخاری یا صحیح مسلم کے اندر ہیں، مطلب تمام کی تمام صحیح احادیث ہیں ان مختصر کتاب میں، اور یہ احادیث عقیدے سے تعلق نہیں رکھتی، یہ احادیث اخلاقیات سے تعلق نہیں رکھتی، بلکہ یہ احادیث ہیں احکام و مسائل کی. اگرچہ اس کے اندر ہم اخلاق کو بھی پڑھ رہے ہیں، عقیدے کے مسائل کو بھی پڑھ رہے ہیں جو احادیث کے اندر آتے ہیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بڑا جامع ترین ایک کمپریہنسیو جو مجموعہ ہے ہمارے سامنے، جس کے اندر نہ صرف ہم احکام و مسائل کو پڑھتے ہیں بلکہ ہمیں آداب بھی سکھائے جاتے ہیں، اخلاقیات بھی سکھائی جاتی ہے، اور عقائد کی اصلاح بھی ان احادیث کے اندر ہوتی ہے. تو امام صاحب نے کتاب الزکات کے اندر بالکل آخر میں باب قائم کیا، باب صدقۃ الفطر. کیوں؟ کیونکہ اس کے بعد، کتاب الزکات کے بعد وہ شروع کرنے جا رہے ہیں کتاب الصیام. بولے کیا شروع کرنے جا رہے ہیں؟ کتاب الصیام. تو یہاں پر مطلب یہ ہے، تو اصل میں آپ کہہ لیجئے کہ یہ ہے تو اصل میں کتاب الزکات کے اندر باب الفطر، لیکن اس فطر کا تعلق ہوتا ہے رمضان کے ساتھ. تو آپ سمجھیں، علماء کرام کی ماشاءاللہ فقہ اور ان کی سوچ کے بالکل کتاب الزکات کے آخر میں دو احادیث لا کر باب قائم کریں، باب صدقۃ الفطر. کیوں؟ کیونکہ یہ دیکھیں، ابھی میں آگے چلاتا ہوں. صدقہ فطر کے فوراً بعد کیا شروع ہو رہی ہے؟ دو احادیث کے بعد کتاب الصیام. تو مطلب ان دونوں احادیث کو کتاب الزکات میں اس لیے لائے کیونکہ ان میں آپ نے کچھ دینا ہے، تو اس مناسبت سے یہ زکات ہے. لیکن آخر میں کیوں لائے؟ تاکہ اس کے بعد فوراً کتاب الصیام شروع ہو جائے، رمضان کا ٹاپک آپ یہیں سے شروع کر دیں. سمجھائی نا آپ کو؟ تو یہ امام عبد الغنی المقدسی رحمہ اللہ جو اس کتاب کے مصنف ہیں، ان کی ایک بہترین فقہ ہے کہ وہ ان دو احادیث کو کتاب الزکات کے آخر میں لائے، لیکن ہے یہ کتاب الصیام سے متعلق، رمضان سے متعلق. شروع کرتے ہیں جی صدقہ فطر. آپ کے علم ہے کہ یہ دینا لازم ہے، واجب ہے. کس کس پر؟ وہ اس حدیث کے اندر آ رہا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر احادیث کے اندر اس کو کیا کہا کہ یہ جو صدقہ فطر ہے، یہ اس کے دو فائدے ہیں. دو فائدے. آپ جب رمضان کے روزے مکمل کر چکتے ہیں، شوال کا چاند دکھائی دیتا ہے اس رات کے اندر، یا عید کی نماز کے لیے جب نکلتے ہیں، اس وقت یہ صدقہ کرنا لازم ہے. تو یہاں پر اصلاح کر لیجئے کہ ہمارے ہاں برے صغیر پاک و ہند میں رمضان کے شروع سے ہی جو یہ صدقہ شروع کر دیا جاتا ہے نا، ابھی پہلا دوسرا رکھ رہے ہیں، چلے جی فطرانہ بتائیں کتنا ہے، اتنے روپے ہیں ادا کر دیجئے، رمضان کے روزے ابھی رکھے نہیں، پہلے فطرانہ. یہ بالکل درست نہیں ہے. فطرانہ ادا کرنے کا یا صدقہ فطر کا وقت ہے، اور وہ ہے شوال کا چاند دکھائی دینا، رمضان کے روزوں کا مکمل ہونا. ہاں آپ یہ کر سکتے ہیں کہ کوئی شخص آپ سے یہ کہتا ہے کہ آپ وہ اپنی رقم یا اپنی وہ جو خوراک ہے وہ دے دیجئے، تو انشاءاللہ میں چاند نظر آتے ہی آپ کی طرف سے ادا کر دوں گا. تو ہاں آپ کسی کو وکیل بنا سکتے ہیں، کسی کو اپنا اسسٹنٹ بنا سکتے ہیں اس کی ادائیگی کے لیے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. البتہ آپ خود اپنی طرف سے رمضان کے شروع میں ہی ادا کر دیں، یہ بالکل درست نہیں ہے. ٹھیک ہے جی. تو اس کا درست وقت کیا ہے؟ رمضان کا مکمل ہونا، شوال کا چاند دکھائی دینا.
तो हदीस के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इसकी दो हिकमतें बयान फरमाई, सदकाए फितर की, पहली हिकमत ये बयान फरमाई कि ये जो सदकाए फितर है ना, ये तोमतुल लिल मसाकीन, ये मसाकीन का खाना है। बोले ये क्या है? मसाकीन का खाना। और दूसरी हिकमत ये बयान फरमाई कि ये तोहरातुन लिसाइम, साइम के लिए पाकिजगी का बाइस है। रोजेदार से अगर उसके रोजे में कोई कमी कोताही रह गई तो इंशाअल्लाह ये उसके लिए तहारत का बाइस होगा, और जिसको दिया जाएगा वो मस्कीन है तो उसके लिए ये खाने का काम देगा। तो एक ही वक्त में इसके दो फायदे हासिल हो जाएंगे। बोलिए, एक ही वक्त में इसके दो फायदे हासिल हो जाएंगे कि खाना भी है और तहारत का बाइस भी है। ठीक है जी, तो याद रखिएगा, तहारत का बाइस तभी होगा जब आपके रोजे मुकम्मल हो जाएंगे। अब दूसरा मसला यह है सदकाए फितर के बाब में, इस चैप्टर में, कि दिया क्या जाए, कीमत अदा की जाए या खुराक अदा की जाए। हदीस के अंदर तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको तोअमा कहा है कि ये खाना है। और ये हदीस पढ़िए इस मसले को समझने के लिए, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा की रवायत है, कहते हैं फरद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदकत अल्फित्र, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदकाए फितर को फर्ज किया। तो इससे यह पता चल गया कि इसका देना लाजिम है, वाजिब है, फर्ज है। औ काला रमदान, या उन्होंने ये फरमाया सदकत अल्फितर, या ये फरमाया सदकत रमदान, रमजान का सदका किस पर फर्ज किया? चार तरह के लोग जिक्र किए, अल जकरी मुजक्कर पर, वल उन्सा और मोनस पर, वल हुर्री और आजाद पर, वल ममलूक और गुलाम पर। मुजक्कर, मोनस, आजाद, गुलाम, इन चारों पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदकाए फितर लाजिम किया। मतलब कोई मुजक्कर है तो वो भी देगा, औरत है तो वो भी देगी, आजाद है तो वो भी देगा, और अगर कोई गुलाम है तो वो भी देगा, और जो बच्चे हैं वो भी इसके अंदर आ जाते हैं जकर और उनसा में, क्योंकि या वो मुजक्कर होंगे या मोनस, मेल या फीमेल होंगे, तो जहर बात है उनका जो वली है वो उनकी तरफ से अदा करेगा। ममलूक, जो गुलाम है उसका मालिक उसकी तरफ से अदा करेगा। हत्ता के उलमाई किराम ने कहा मुस्तहब अमल है कि अगर औरत प्रेगनेंसी के अय्याम से गुजर रही है तो उस आने वाले जो भी वो है बच्चा या बच्ची उसकी तरफ से भी ये अदा कर दिया जाए। अल्लाह, मुस्तहब अमल है, उसकी तरफ से भी अदा कर दिया जाए। कितना अदा करना है? सा मिन तमरीन, खजूर का एक सा। सा के बारे में हमने बताया था ना कि सा असल में वजन का पैमाना नहीं है, सा है जिस तरह हमारे यहां दूध को माप कर दिया जाता है ना लीटर के अंदर, तो इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में सा जो है ना, ये एक बर्तन था। बोले सा क्या था? एक बर्तन जिसके अंदर तकरीबन तकरीबन अगर हम उसे केजी में कन्वर्ट करना चाहें ना, तो तकरीबन 2 से लेकर 2.5 किलो तक का वजन बनता है। और आपको याद होगा लास्ट सेशन में किताबु जकात में मैंने आपको यह बताया था कि केजी में वजन परफेक्ट इसलिए नहीं आता कि मुख्तलिफ चीजों के इतबार से वजन मुख्तलिफ होता है। जब आप उस बर्तन में खजूर डालेंगे तो वजन मुख्तलिफ होगा, आप उसके अंदर जौ डालेंगे तो वजन मुख्तलिफ होगा, आप उसके अंदर अगर गंदम डालेंगे तो वजन मुख्तलिफ होगा, क्योंकि हर चीज की जो उसका उस उसक उसका एक शक्ल होती है और वजन होता है, उसका हुजम होता है, वो मुख्तलिफ होती है। तो सा मिन तमरीन, खजूर का एक सा, औ सा मिन शाइरिन, या फिर जौ का एक सा, जौ का एक सा, जौ या खजूर का एक सा। मतलब ये कि अगर किसी की गजा या गजा का अक्सर हिस्सा खजूर है तो वो खजूर देगा, अगर जो है तो वो जो देगा, जो इंसान की गजा है। तो रावी कहते हैं फादल नासुबिही निस्फ सामिन बुर्रिन,
शुरू में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मदीना मुनव्वरा में गंदुम इतनी कसरत से नहीं होती थी, ना ही गंदुम लोगों की खुराक थी। तो कहते हैं कि अब जो लोग हैं ना वो फिर गए निसफ साह की तरफ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो एक साल लाजिम किया था खजूर का या जौ का, लेकिन आप देखिए लोग गंदुम का निसफ साह देते हैं। फादल नासु भी लोगों ने लोग उससे फिर गए निसफ साह मिन बुर्रिन गंदुम के निसफ साह की तरफ। आला सगीर वल कबीर छोटे पर और बड़े पर, छोटे और बड़े पर निसफ साह की तरफ लोग फिर गए। ये मजीद अगली हदीस के अंदर इसकी वजाहत आ गई है, आ रही है कि गंदुम के निसफ साह की तरफ लोग क्यों फिर गए। वफी लफ्ज़ और एक रिवायत के लफ्ज ये हैं अंतु अद्दा कब्ल खुरूज الناس الى الصلاه, ये के लोगों के नमाज की तरफ निकलने से पहले अदा की जाए। फितराना लोगों के नमाज की तरफ निकलने से पहले पहले अदा किया जाए। उस रात के अंदर चांद मगरिब के फौरन बाद दिखाई दे देता है, तो उस रात के अंदर मसाकीन फुकरा को ईद की खुशियों में अपने साथ शरीक कीजिए और उनको अदा कीजिए। तो हम दूसरा मसला ये पढ़ रहे थे सदकाए फितर के चैप्टर में कि क्या दिया जाएगा। याद रखिएगा अरब ममालिक के अंदर आज भी सदकाए फितर को सिर्फ और सिर्फ खुराक के साथ खास किया जाता है, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस के अंदर हजरत अब्दुल्ला बिन उमर बताया और अगली हदीस के अंदर पांच छह चीजों का नाम आया, ये सारी की सारी चीजें खुराक हैं। बोले ये सारी की सारी चीजें क्या हैं? खुराक। तो वल्लाहु आलम अक्सर फुकाहा जिस चीज पर हैं वो यही है और दुरुस्त और राजे बात यही है कि सदकाए फितर को खुराक से अदा किया जाए। हमारे यहां जो इसकी कीमत अदा की जाती है ना कि जी इस साल गंदुम का ये रेट है तो सदकाए फितर इतना हो जाएगा, मतलब हमारे पाकिस्तान के मुताबिक गालबन कोई 300-400 रुपए बन जाता है, दीगर ममालिक में गंदुम का रेट निकाल कर, ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। क्यों? क्योंकि देखिए हजरत अबू सईद खुदरी की हदीस पढ़िए, काला कहते हैं कुन्ना नुअतीहा फी ज़मानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में इसको दिया करते थे सा मिन तआमिन, खाने का एक सा वही पैमाना, औ सा मिन तमरिन या खजूर का एक सा, औ सा मिन शईरिन या जौ का एक सा, औ सा मिन अक़ितिन या पनीर का एक सा, औ सा मिन ज़बीबिन या मुनक्का, जबीब कहते हैं वो जो अंगूर को खुश किया जाता है, मुनक्का का एक सा। तो देखिए अब हजरत अबू सईद अल खुदरी रजी अल्लाह ताला उन्होंने पांच चीजों को गिनाया, ताम तमर शाइर आकित जबीब, खाना खजूर जो पनीर और मुनक्का, और छठी चीज नीचे आ रही है, पांच की पांच चीजें खुराक खुराक खुराक। बाद लोग ये कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में चूंकि करेंसी नहीं थी, कैश नहीं थी, नकद औराक या रकूम इस्तेमाल नहीं होती थी, ये खुराक जो है ये इसी से चीजों का अदला बदला किया जाता था। हालांकि ये बात बिल्कुल दुरुस्त नहीं है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में दिरहम और दीनार मौजूद थे, दिनार सोना होता था और दिरहम चांदी, और ये दिरहम और दिनार बकायदा लेन देन के लिए इस्तेमाल होते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमा सकते थे कि सदकाए फितर चांदी से अगर कोई देना चाहे तो वो इतनी मिकदार में दिरहम देगा, सोने से देना चाहे तो वो इतनी मिकदार में दिनार दे देगा, लेकिन ये सदकाए फितर है ही खाना। इस वजह से वल्लाहु आलम जो दुरुस्त बात है वो यही है कि ये खुराक है, खुराक दीजिए। कोई ये कह सकता है कि जी
फुकरा मसाकीन जो है वो उन्हें पैसों की जरूरत होती है, तो किस तरह हम उन्हें खुराक दें? तो ठीक है, पैसों की जरूरत है तो पैसों से उनका तआवुन कीजिए। अगर ज़कात आप पर फर्ज है, ज़कात के साथ तआवुन कीजिए, उनको वैसे नकदी तआवुन कीजिए, लेकिन इस सदका फितर को खुराक रहने दीजिए जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में दी जाती थी। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझ तालिबे इल्म की ये कोशिश होती है, जब से ये अहादीस पढ़ी कई साल गुजरे, अल्हम्दुलिल्लाह मैं सदका फितर को खुराक से अदा करने की कोशिश करता हूं। जो घर के अंदर हम गंदम आटा इस्तेमाल करते हैं, ढाई किलो के हिसाब से घर के एक फर्द की तरफ से ढाई किलो, और जितने अफराद हैं उनकी तरफ से उतना आटा या गंदम किसी मुस्तहिक तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं, ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह सुन्नत सही मानों के अंदर जिंदा हो सके। अगरचे हमारे बड़े सीर पाकों हिंद के कुछ उलमा, कुछ फुकाहा रकम देने के भी कायल हैं कि आप उसके बदले में रकम दीजिए, वल्लाहु आलम। मैंने बताया उलमा का, फुकाहा का आपस में इस बारे में इख्तिलाफ है। जो दुरुस्त तरीन बात है वो यही है जिस पर, मतलब जो इन हदीस के ज्यादा करीब है वो यही है कि खुराक दी जाए। अब ये मसला हमारा मुकम्मल हुआ, अगले मसले की तरफ चलते हैं। वजाअति समराउ, अबू सईद अल खुदरी कहते हैं कि फिर ये समरा आ गई। समरा से क्या मुराद है? गंदुम, जो गंदुमी कलर होते हैं ना, गंदुमी कलर, उसको भी कहते हैं असमर, हमजा सीन मीम रा, असमर गंदुमी कलर, तो उसी से है समरा। जब ये गंदुमी गंदुम आ गई, काला कहते हैं आराम मुद्दा मिन हादा यादिल मुद्दईन, तो मेरा ये ख्याल है कि गंदुम का एक मुद, मुद होते हैं ना ये दो, एक आम मुतवस्सित दर्जे का इंसान अपनी हथेलियों को जोड़े तो उस हथेलियों के अंदर जो चीज आती है उसे एक मुद कहते हैं, चाहे वो पानी है या कोई चीज है, ये एक मुद है। ठीक है जी, तो कहते हैं मैं ये समझता हूं कि जो मुद है ना, अच्छा यहां पर फलमा जा मुआविया, हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में हुआ था, क्योंकि इस्लाम की फुतुहात हुई, गंदुम कसरत के साथ मदीना मुनव्वरा में पहुंची, तो हजरत मुआविया फरमाने लगे कि मेरा ये ख्याल है कि गंदुम का एक जो मुद है ना, वो इन चीजों के, मतलब ये खजूर, जो या पनीर या मुनक्का, इनके दो मुद के बराबर है। गंदुम का अगर एक मुद होना तो इनका दो मुद बनता है। तो क्या मतलब? ये वही जो पिछले हदीस के अंदर है, हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर जी इस चीज का शिकवा कर रहे हैं कि अब जो लोग हैं ना वो निस्फ सा देना शुरू हो गए, क्योंकि लोगों ने गंदुम से जब सदका फितर देना शुरू किया तो हजरत मुआविया के कौल के मुताबिक लोगों ने यह समझा कि चूंकि अगर हम दीगर खुराक से देंगे, खजूर वगैरह से, तो पूरा सा देना पड़ेगा, लेकिन अगर गंदुम से देंगे तो आधा सा भी काफी है। समझाई ना? हजरत मुआविया की ये राय थी। जाहिर बात है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं, कुरान मजीद को लिखने वालों में से हैं, अजीम सहाबी हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, उनका ये एक इज्तिहाद है। और आपको पता है कई एक सहाबा फुकहा मुहद्दिसीन का यही मौकफ था, इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्लाह का भी यही मौकफ था, इमाम इब्ने तैमिया रहिमहुल्लाह का भी यही मौकफ था कि गंदुम का सदका फितर इन चीजों के मुकाबले में आधा सा दिया जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ इस हदीस के रावी हजरत अबू सईद अल खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु का मौकफ सुनिए। काला अबू सईद, हजरत अबू सईद कहते हैं अम्मा अना, तो जो मैं हूं ना, फला अजालू उखरिजुहु कमा कुंतु उखरिजुहु, मैं तो उतना ही दूंगा जितना मैं दिया करता था। मैं हमेशा, फला अजालू का मतलब है हमेशा, मैं हमेशा उतना ही दूंगा जितना मैं दिया करता था। क्या मतलब? मतलब ये कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मैं पूरा सा दिया करता था, तो मैं आज भी पूरा सा ही दूंगा। ये जो गंदुम से निस्फ सा लोग देना शुरू हो गए ना, मैं निस्फ सा नहीं दूंगा, पूरा सा दूंगा। ठीक है जी, अल्लाह हू अकबर।
तो अल्हम्दुलिल्लाह यहां पर हमारी किताबु ज़कात मुकम्मल हुई। तो चलें जी शुरू करते हैं किताबु सियाम। एक मेरे दिल में ये ख्याल आया जब मैं किताबु सियाम की तैयारी कर रहा था कि हम इसको मजीद 2-3 महीने मुअख्खर करें, यहां तक कि रमजान आ जाए और रमजान से पहले जो हमारी इस किताब के सेशन हो उसमें हम किताबु सियाम को पढ़ें। लेकिन फिर ख्याल आया कि वो जो सीक्वेंस हमारी चली आ रही है, एक तरतीब चली आ रही है, वो तरतीब मुतासिर हो जाएगी, क्योंकि किताबु सियाम के बाद किताबुल हज है। फिर हमारा दिल करेगा हज को तब पढ़ें जब हज के दिन आए, तो नहीं, हम अपनी तरतीब से पढ़ते जाते हैं। हाँ इंशाल्लाह आपके इल्म में है कि हमारा अंडरस्टैंड कुरान ग्लोबल के तहत रमजान से पहले इस्तिकबाले रमजान का एक कोर्स होता है जिसके अंदर ये सारी चीजें अल्हम्दुलिल्लाह हम कवर कर लेते हैं। ठीक है जी, जो आज मसाइल पढ़नी है ये भी, और जो आने वाले सेशन में पढ़नी है वो भी, तो इंशाल्लाह रमजान से पहले हम वो इस्तिकबाले रमजान का कोर्स करेंगे इंशाअल्लाहुल अजीज। عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين। حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان سے پیش قدمی نہ کرو بصوم يوم او يومين, ایک یا دو دن کے روزے کے ساتھ, الا رجلا, سوائے وہ شخص कान यसूम सौमन, जो पहले से रोजा रखा करता था, फल यसूम हूं तो उसे चाहिए वो रोजे रखे। हां एक शख्स है जो पहले से रोजे रखता था, तो ठीक है वो रोजे रखता रहे। हदीस को समझिए, रमजान से पहले महीना होता है कौन सा जी? चले चैट में लिखकर बताइए रमजान से पहले कौन सा महीना होता है। पहले तीन दुरुस्त जवाब देने वालों का नाम लिया जाएगा। देखते हैं आप कितने एक्टिव हैं जी, माशाल्लाह। जमील कुरैशी साहिब है और सिस्टर सोबिया खुरम है और सिस्टर साजिदा यास्मीन है। बारकल्लाहु फीकुम, आप तीन लोग सबकत ले गए और कुल माशाल्लाह काफी ज्यादा लोगों की तरफ से जो आवाज मौसूल हुए। रमजान से पहले शाबान, बोलिए जी, रमजान से पहले शाबान, तो इसका मतलब ये है कि शाबान के जो बिल्कुल आखिरी दिन है ना, 28, 29 या 30 शाबान, इनमें रोजे ना रखो। बोले इनमें रोजे ना रखो। हां फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तिस्ना दे दिया। इस्तिस्ना किसको दे दिया? हां एक शख्स है जो रोजे रखा करता है, तो हां वो रोजे रखे। क्या मतलब? मतलब ये कि उसकी आदत है सोमवार और जुमेरात का रोजा रखना, तो अब ये जो रमजान से पहले के 2-3 दिन है ना, इनमें सोमवार या जुमेरात आ रही है, मतलब रमजान शुरू हो रहा है मंगल के दिन से, तो वो ये चाहते हैं कि जो सोमवार का दिन है ये 29 या 30 शाबान है, तो मैं सोमवार का रोजा रखूं, तो ठीक है वो रख सकते हैं क्योंकि उसकी रूटीन है, या जुमेरात का रोजा आ रहा है तो ठीक है वो रख सकते हैं, रूटीन से रख रहे हैं। या दूसरी सूरत ये है कि एक शख्स जो है उसके वाजिब रोजे रह गए थे, मतलब पिछले रमजान के रोजे अभी तक रहते हैं, तो ये चाहते हैं कि इस रमजान से पहले मुकम्मल कर ले, तो ठीक है वो भी इन दिनों में रख सकते हैं। और तीसरी सूरत यह है कि एक शख्स जो अल्लाह को सबसे ज्यादा रोजे पसंद है, हजरत दाऊद अलैहि सलाम के रोजे रखता है, और वो क्या है? बोले जी वो क्या है? हजरत दाऊद अलैहि सलाम के रोजे हैं जो अल्लाह को बहुत पसंद है। चलिए देखते हैं आप में से कौन बताता है, बताइए जी। हजरत दाऊद अलैहि सलाम के रोजे जो अल्लाह को बहुत पसंद है वो क्या है? उसी तरह आप में से जो पहले सिर्फ 3 लोग हैं इंशाल्लाह उनका नाम लिया जाएगा, वो रोजे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बड़ी खुशी हुई, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बारकल्लाहु फीकुम, माशाल्लाह बड़ी खुशी, माशाल्लाह आप लोग इतने एक्टिव बैठे हैं, आपको बताएं 10 से ज्यादा लोगों के जो बात और सारे के सारे दुरुस्त माशाल्लाह। सिस्टर साजिदा यास्मीन है, सिस्टर कमरुन्निसा है और सिस्टर राफिया भी हैं, ये तीनों लोग सबकत लेके माशाल्लाह, और उसके बाद भी बहुत से जो बात दुरुस्त आए। दाऊद अलैहि सलाम के रोजे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अहब्बु सियामी इलल्लाहि सियामु दाऊद, अल्लाह को जो सबसे ज्यादा रोजे पसंदीदा है वो हजरत दाऊद अलैहि सलाम के, और वो क्या है? सौम योमिन व फितरु योमिन,
एक दिन का रोजा और एक दिन की इफ्तारी, एक दिन रोजा रखिए और एक दिन छोड़े, फिर रोजा फिर छोड़े। बड़े प्यारे अल्लाह को ये रोजे, अल्लाह हमें भी तौफीक अता करे। नफली रोजे, अल्लाहु अकबर, महीने में 15 दिन के रोजे, 15 दिन इफ्तारी, एक दिन रोजा एक दिन इफ्तारी, एक दिन रोजा एक दिन इफ्तारी। हाँ, एक बंदा अगर इस तरह रखता है ना और शाबान के बिल्कुल आखिरी दिनों में वो रोजे रखना चाहता है तो वो रखे, क्योंकि वो पहले से रखता आ रहा है। हाँ, अब एक बंदा है जो ना तो सोमवार जुमेरात का रोजा रखता है, ना उसके कोई वाजिब रोजे रहते हैं पिछले रमजान के, और ना वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के रोजे रख रहा है, एक दिन रोजा एक दिन इफ्तारी, वैसे ही उठकर रमजान से एक दो दिन पहले रोजा रख रहा है, ये जायज नहीं है। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि रमजान से पहले एक या दो दिन पेशकदमी ना करो रोजे रखने में। क्यों? ताकि तुम रमजान के लिए खूब एक्टिव हो जाओ। बोले, तुम रमजान के लिए खूब एक्टिव हो जाओ। चलिए जी, आगे चलते हैं। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा की हदीस। आप देखें ना कितनी प्यारी तरतीब है। मतलब ये जो फुकाहा अपनी किताबों के अंदर अहदीस लेकर आते हैं ना, जिस तरतीब से लाते हैं ना, उस पर गौर किया करें। देखें, पहले रमजान से पहले की हदीस लेकर आगे कि शाबान के आखिरी दिनों में रोजे ना रखो। फिर अब जाहिर बात है वो शाबान गुजर गया, अब रमजान आना है तो चांद की अहदीस लेकर आए। तरतीब से है, ऐसी है जी। अन अब्दुल्लाह इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हुमा कॉल, हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा कहते हैं, समितु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुना, फरमा रहे थे, इदा रअयतुमूहु, जब तुम उसको देखो यानी चांद को, फसूमु, तो रोजे रखो, व इदा रअयतुमूहु, और जब तुम उसको देखो यानी चांद को, फअफ्तिरु, तो फिर इफ्तार करो। जब चांद को देखो तो रोजे रखो, जब चांद को देखो तो इफ्तारी करो। फइन गुम अलैकुम, अगर तुम पर पोशीदा हो जाए, गईम उनसे ना मतलब बादलों के पीछे चांद छुप जाए, फकदुरु लह, तो फिर उसका अंदाजा लगा लो। चांद को देखो तो रोजे रखो, चांद को देखो तो इफ्तारी करो। क्या मतलब इफ्तारी करो? मतलब ये कि शव्वाल शुरू करो, रोजे छोड़ दो। और अगर रमजान के शुरू होने से पहले, मतलब जब शाबान खत्म हो रहा है या शव्वाल शुरू होने में शुरू होने जा रहा है, इन दोनों मौके पर अगर मतला अबर अलूद है, चांद दिखाई नहीं दे रहा, तो फिर क्या करना है? फिर एक अंदाजा मुकर्रर कर लेना तुमने, फकदुरुला, ठीक है। और दीगर अहदीस के अंदर ये अल्फाज आते हैं, फअकमिलुल इद्दत थलाथीन, फिर तुमने 30 की गिनती को मुकम्मल करना है। अब ये अंदाजा मुकर्रर कर लेने क्या मतलब, मतलब रमजान के शुरू करने में या शाबान के 30 मुकम्मल करने में? तो वल्लाहु आलम, फुकहा की दोनों आरा हैं, जो ज्यादा अहदीस के करीब दिखाई देती है वो यही है कि अगर मतला अबर अलूद है तो फिर गिनती पूरी करनी है। क्या मतलब? मतलब आज 29 शाबान है, आज रात को चांद दिखाई देना है या नहीं देना मगरिब के बाद देख रहे हैं, लेकिन मुकम्मल बादल आ चुके हैं, मतलब अबर आलूद है। अब क्या करना है? अब शाबान 30 दिन पूरे करने हैं या रमजान का रोजा रख लेना है? तो शाबान के 30 दिन पूरे करने हैं। समझा कि ये मतलब है, शाबान के 30 दिन पूरे करने हैं, क्योंकि मतलब अबर, बिल्कुल इसी तरह रमजान 29वां रोजा है, मगरिब के बाद चांद नजर आना है, मतलब अबर आलूद है, तो रमजान के 30 दिन पूरे करने हैं, फिर शव्वाल शुरू होने। फइन गुम अलैकुम फकदुरुल्ला, और दीगर अहदीस, फअकमिलुल इद्दत थलाथीन, फिर 30 की गिनती पूरी कर लो। अब जब रमजान शुरू हो चुका तो रोजा शुरू होगा सहरियों से, तो बात आई सहरी पर। عن انس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تسحروا, حضرت انس بن مالك فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تسحروا, سحریاں کرو, فان في السحور بركه, کیونکہ سحریوں کے کرنے میں برکت ہے,
इन सहरियों में अल्लाह ने बरकत रखी है, करो सहरी। हुक्म दे दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। सहरी किसको कहते हैं? वो जो बिल्कुल फजर से पहले का खाना है उसको सहरी कहते हैं। हमारे यहां ये बिल्कुल गलत रवाज है कि आधी रात में, चूंकि रमजान में लोग गर्मियों में खासकर जब रातें बहुत छोटी हो जाती हैं तो अक्सर लोग रमजान की रातों में नहीं सोते, तो जब रात को भूख लगी 2 बजे खा पी के समझते हैं बस यही सहरी होगी। बाद लोग तो भी सो भी जाते हैं, कहीं फजर से भी गाफिल हो जाते हैं। बिल्कुल दुरुस्त नहीं है, क्योंकि किताबु सियाम हम बाद में पढ़े, इससे पहले किताबु सलात पढ़ चुके हैं, जो नमाज का रुकन है वो रोजे से भी पहले है। इमाम इब्ने बाज रहिमहुल्लाह से पूछा गया एक शख्स के बारे में जो रोजे तो रखता है लेकिन नमाज नहीं पढ़ता, तो उन्होंने कहा उसके रोजों का कोई फायदा नहीं अगर वो रोजे रखते हैं नमाज नहीं पढ़ता। तो बहरहाल कुछ लोग रात को ही या 1-2 बजे 12 बजे जब भूख लगी पेट भर कर खाना खा लिया, ठीक है भूख लगी कुछ खा लीजिए, लेकिन सहरी के वक्त में भी कुछ खाइए इस नियत से कि ये सहरी है, कुछ पी लीजिए कुछ खा लीजिए, अगरचे भूख नहीं है लेकिन कुछ खा पी लीजिए हल्का फुल्का इस नियत से कि सहरियों के अंदर बरकत है। और हमारी और अहले किताब के यहूद और नसारा के रोजों के दरमियान जो फर्क करने वाली चीज है ना, वो सहरियों का खाना है। अगली हदीस, अच्छा एक हदीस के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि मोमिन की जो बेहतरीन सहरी है ना वो खजूर है। हम ये समझते हैं कि खजूर सिर्फ इफ्तारी के अंदर खाई जाएगी, नहीं, इफ्तारी के अंदर भी खजूर खाई जाएगी लेकिन सहरी के अंदर भी खजूर खाना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। सहरियों में भी खजूर खाया करें, क्योंकि जिस तरह इफ्तारी में आप लोग कहते हैं ना कि पूरा दिन जिस्म का वो जो शुगर लेवल है वो लो हो चुका होता है, खजूर के जरिए जिस्म को एक कुव्वत मिलती है, तो सहरी में भी ये सारी चीजें हैं। हजरत अनस बिन मालिक और हजरत जैद बिन साबित दोनों इस हदीस के रावी रज़ियल्लाहु अन्हुमा कहा कहते हैं कि तसहरना हमने सहरी की मा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहरी की। ثم قام الى الصلاه, फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की तरफ खड़े हुए। قال انس, तो हजरत अनस कहते हैं قلت لزيد, मैंने जैद से कहा, हजरत अनस कहते हैं मैंने जैद से पूछा, कम कान बैन الاذان والسحور, अजान और सहरी के दरमियान कितना वक्फा था। इस अजान से मुराद इकामत है कि मतलब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो जो सहरी खाने के बाद जमात का खड़ा होना था, इकामत का होना था, तकरीबन कितना फासला था। तो उन्होंने कहा काला कद्रु खम्सीना आया, तकरीबन 50 आयात जितना। अल्लाह हू अकबर। तो यहां से हमें एक और बड़ी प्यारी चीज पता चली, और वो चीज है सहाबाए किराम वक्त कैसे बताया करते थे। वक्त बताया करते थे कुरान की आयात से। तो देखिए ना, सहाबा-ए-किराम के दिलों में कुरान की कितनी मोहब्बत थी। मतलब अगर चूंकि उस दौर के अंदर घड़ियां या टाइम का ये सिस्टम तो था नहीं, तो अगर वक्त बताने तो कैसे बताने, कद्रु खम्सीना आया, ये तकरीबन 50 आयात जितना। क्या मतलब 50 आयात जितना जी, क्या मतलब? मतलब ये कि तकरीबन 50 आयात के पढ़ने में एक इंसान का जितना वक्त लगता है ना, इतना वक्त होता था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहरी खाकर नमाज के दौरान। मतलब इतना वक्त इंतजार करते, मस्जिद के अंदर लोग जमा होते, फजर की सुन्नतें वगैरह अदा करते जो पहले आ जाते, और फिर जमात खड़ी हो जाती। अल्लाह अल्लाह हमारे दिलों में भी कुरान की ऐसी मोहब्बत को पैदा फरमाए, और नमाजों की ऐसी मोहब्बत को पैदा फरमाए कि जब हमसे पूछा है कि आपने ये काम कब करना है, तो हम ये ना कि शाम 4 बजे, हम कहें असर की नमाज के बाद। आपने ये काम कब करना है, सुबह 6 बजे, नहीं, फजर की नमाज के बाद। तो इससे इंशाअल्लाह नमाज की पाबंदी भी है। अन आयशा व उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हुमा
حضرت عائشہ اور ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں کی روایت ہے، کیا کہتے ہیں کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یدرکہ الفجر وہو جنب من اہلہ، ابھی تک ہم سہری کے آگے پیچھے ہیں، دونوں امہات المومنین ہیں۔ اور دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، میں نے پہلے بھی یہ چیز بیان کی اپنے اس کورس کے اندر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو گھریلو زندگی ہے نا، دیکھیے ویسے تو یہ ہوتا ہے نا کہ ہماری جو گھریلو زندگی ہے نا وہ اوپن نہیں ہوتی، ہم رات میں کیا کرتے ہیں، سونے کا طریقہ کار کیا ہے، کیسے سوتے ہیں، رات میں کتنی مرتبہ اٹھتے ہیں، کیا کیا، شاید کہ اگر کوئی بھی زوجہ اپنے خاوند کی ان چیزوں کو لوگوں کے سامنے بیان کرے تو خاوند کو یہ چیز پسند نہیں ہوگی، لیکن چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے اسوہ حسنہ ہے، ایسا اسوہ، ایسا پیٹرن جن کو دیکھ کر، جن کے طریقے کار کو سامنے رکھ کر زندگی گزاری جا سکتی ہے، تو یہ لازم تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر چیز ہمارے سامنے کھلی کتاب کی طرح ہوتی، اور یہ فریضہ سر انجام دیا امہات المؤمنین رضی اللہ تعالی عنہن نے۔ کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کان یدرکہ الفجر، آپ کو فجر آ پہنچتی تھی، وہو جنوب، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنابت کی حالت میں ہوتے، مطلب آپ پر غسل کرنا لازم ہوتا، من اہلہ، اپنے گھر والوں کے ساتھ، جنوب من اہلہ، جنبی کیوں ہوتے گھر والوں سے، تو پھر کیا کرتے، ثم یغتسلوا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم غسل کرتے، و یصوموا، اور روزہ رکھتے۔ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جی اگر انسان اس حالت میں ہے تو کچھ کھا نہیں سکتا، کچھ پی نہیں سکتا، کسی سے بات نہیں کر سکتا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس حالت میں سحری تناول فرمایا کرتے تھے، جس طرح دیگر احادیث میں بھی وضاحت آتی ہے، پھر سحری ہو جاتی، پھر غسل کرتے اور روزہ رکھ لیتے، سمجھا کہ آپ کو، اللہ اکبر، تو یہ شریعت کی آسانیاں ہیں، یہ شریعت کی آسانیاں ہیں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر احادیث کے اندر کیا ارشاد فرمایا کہ تم میں سے کوئی ایک جب اپنے گھر والوں کے پاس آئے ہم بستری کی نیت سے، اور پھر اس نے اگر سونا ہو تو اس کو چاہیے وہ وضو کر لے اور پھر سو جائے، مطلب اس حالت کے اندر انسان سو بھی سکتا ہے، وضو کرنے کے بعد وہ سو جائے۔ اگلی حدیث کی طرف آتے ہیں، ایک انسان نے روزہ رکھ لیا لیکن دن کے وقت میں کچھ کھا پی گیا بھول کر، تو اس کا کیا حکم ہے؟ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ عن نبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من نسیا، جو بھول گیا، وہو صائم، اور وہ روزے کی حالت میں ہے، فاکل، اس نے کھا لیا، او شاربا، یا اس نے پی لیا، فلیتم صومہ، تو وہ اپنے روزے کو پورا کرے، بھول کر جو شخص کھا پی گیا اسے چاہیے اپنے روزے کو پورا کرے، کیوں، فانما اطعمہ اللہ وسقا، کیونکہ اللہ نے اس کو کھلایا اور پلایا ہے، بولے اللہ نے اس کو کھلایا اور پلایا ہے، ہاں واقعتاً، کیونکہ روزہ جو ہوتا ہے نا خالصتاً اس کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے، کسی کا روزہ ہے، دیکھیں ایک انسان نماز پڑھ رہے نا سب کو دکھائی دے رہی ہے، زکات دے رہے ہیں، اگر باقی لوگوں کو نہیں نظر آ رہا تو چلیں جس کو دے رہے ہیں اس کو تو پتا چل رہا ہے کہ اس نے زکات ادا کی، لیکن روزہ ایسی چیز ہے کہ اگر انسان نہ بتائے تو کسی کو نہیں پتا اس کے اللہ کے علاوہ، اب وہ بھول کر کھا رہے یا جان بوجھ کر کھا رہے یہ بات بھی صرف اللہ ہی جانتا ہے، تو اگر کوئی ایسے کھا پی لے تو اسے چاہیے اپنا روزہ مکمل کرے، کیونکہ اسے اللہ نے کھلایا ہے اور اللہ نے پلایا ہے، اپنا روزہ مکمل کرے۔ یاد رکھیے گا یہ جو بھول چوک ہے نا، جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیگر احادیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت نے میری امت سے کچھ چیزوں کو جو اٹھا لیا، ان میں سے الخطا، جو انسان غلطی سے کر جائے، وہ نسیان،
और जो भूल कर कर जाए वह मस्तुक रिहू अलही, और जिस चीज पर इंसान को मजबूर कर दिया जाए, जिस चीज पर इंसान को मजबूर कर दिया जाए इस्तिकरा से है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मेरी उम्मत से ये उठा लिया। मतलब मेरी उम्मत की अल्लाह इस चीज पर पकड़ नहीं करेगा जो उन्होंने भूल कर कर लिया या गलती से कर लिया या उनको जो मजबूर कर दिया गया। ठीक है जी। तो बिल्कुल इसी तरह जो रोजे की हालत में भूल जाए, लेकिन अब यहां पर मसला यह आता है कि एक शख्स है जो जोहर के टाइम कुछ खाना वगैरह खा रहा था, मसरूफ था, असर की नमाज का वक्त करीब आ गया या खाने के बाद उसको याद ही नहीं रहा कि उसने जोहर की नमाज नहीं पढ़ी, तो बस ठीक है, जोहर की नमाज माफ हो गई। नहीं, नमाज का ये हुक्म नहीं है। एक शख्स ने फर्जी रोजे रखने थे, वो भूल गया कि रमजान में मेरे 2-3 रोजे बीमारी या सफर की वजह से या किसी औरत के रोजे रह गए, वो भूल गई कि मैंने रोजे रखने थे, अब रोजे रखे, जब उसको याद आए रोजे रखे, जब याद आए नमाज पढ़े। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन नाम अनिस सलाति औ नसियहा, जो नमाज पढ़ने से सो गया या नमाज पढ़ना भूल गया, फलयुसल्लिहा इदा ज़करा वस्तैखदा, तो जब भी वो नींद से बेदार हो या उसको याद आए तो उसे चाहिए उसी वक्त में नमाज पढ़े, जब याद आए वही वक्त है नमाज पढ़े। ठीक है जी। तो अगर कोई रोजे रखने भूल जाता है, रोजे की मतलब रोजा पूरा रोजा रखना भूल जाता है, तो जब याद आएगा रोजे रखेगा। लेकिन अगर रोजे की हालत में कुछ भूल कर खा पी गया तो अपना रोजा मुकम्मल करेगा, ये नहीं समझेगा कि चले अब एक दफा खा लिया मेरा रोजा तो है नहीं, मैं खाऊं पीऊं, नहीं, उसका रोजा है, ये अल्लाह ने उसको खिलाया पिलाया, और ये शरीयत की आसानियां हैं। बोले ये शरीयत की आसानियां हैं। हां जी। अब एक और मसला यहां पर आया कि एक शख्स ने रोजा तो रख लिया लेकिन शहवात उस पर गालिब आई और वो रोजे की हालत में हम बिस्तरी कर बैठा, उसका हुक्म। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, और बड़ा एक प्यारा वाकया, और इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमाल दर्जे की रहमत, शफकत और हिकमत भी दिखाई देती है। मैं सिर्फ तर्जमा करूंगा तो आप इंशाल्लाह वाकया समझ जाएंगे। ठीक है जी। बैनमा नहनु जुलूसुन, जुलूसुन जालिसुन की जमा, हम बैठे हुए थे, इंद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, इज जाअहु रजुलुन, जब एक शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, फकाला, उसने कहा, या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हलक तू, मैं हलाक हो गया। काला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मालका, क्या है तुझे? काला, वो शख्स कहने लगा, वकअतु अलमराअति व अना साइमुन, मैं अपनी औरत पर वाकई हो गया इस हाल में कि मैं रोजे से था, मैंने हम बिस्तरी कर ली इस हाल के मैं रोजे से था। वफी रिवायतिन, और एक रिवायत के अल्फाज है, असबतु अहली फी रमदान, रमजान में मैंने हम बिस्तरी कर ली। फकाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हल तजिदु रकबतन तुअतिकुहा, क्या कोई गर्दन आजाद कर सकते हैं, क्या कोई गर्दन है, गुलाम है, जिसे आप आजाद करें? काला, उसने कहा, ला, नहीं, गर्दन तो मैं आजाद नहीं कर सकता, क्योंकि वो फुकरा सहाबा में से थे, तो गुलाम आजाद करना उनकी इस्तेताद में नहीं था, उन्होंने बता दिया मैं गुलाम नहीं आजाद कर सकता। काला, दूसरा सवाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, फहल तस्तुतीउ अन तसूम शहरैन मुततबीईन, क्या 2 महीने के लगातार रोजे रख सकते हैं? काला, उसने कहा, ला, नहीं। समझ आई आपको? ये दूसरी ऑप्शन से थी कि क्या 2 महीने के लगातार रोजे रख सकते हैं, उसने कहा नहीं। हमारे एक उस्ताद मोहतरम थे, वो इस हदीस की शरह करते हुए मतलब बतौर मजाक के ये फरमाने लगी कि गोया कि उस साहबी ने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
मेरे से एक रोजा नहीं मुकम्मल हुआ और मैं 2 महीने के रोजे कैसे रखूंगा। तो उन्होंने वाजे बता दिया कि 2 महीने के लगातार रोजे मैं नहीं रख सकता, मेरी इस्तेआत नहीं। कौला, तीसरा सवाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, फहल तजीदु इत्आम 60 मिस्कीना, क्या 60 मसाकीन को खाना खिलाने की ताकत रखते हैं? कौला ला, तीसरे पे भी उसने कहा नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हो गए। फमकथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ देर ठहरे। फबैना नहनु अला ज़ालिका, उसी हालत में हम सब बैठे हुए थे, वो साहिल भी वहीं पर था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वहीं पर थे। उतिया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आरकिन फीही तमरुन वल अरक वल मिक्तलु, एक बड़ा बर्तन थाल नुमा एक बड़ा बर्तन लाया गया जिसमें खजूरें थी, भरा हुआ था खजूरों से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया गया। काला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अइना साइल, वो सवाल करने वाला किधर है? फकाला, उसने कहा, अना, मैं हूं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। काला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुद हादा, ये बर्तन ले लो, फतसद्दक बिही और जाकर इसको सदका कर दो, ये बर्तन ले लो, चलो यही तकरीबन 60 मस्कीन खा लेंगे, जाओ जाकर इसको सदका कर दो। अब जो दिलचस्प बात है इस हदीस के अंदर, वो अगली बात है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत और शफकत देखिए। फकाल रजुलु, तो शख्स ने कहा, अला अफकर मिन्नी या रसूलल्लाह, क्या मेरे से भी ज्यादा कोई फकीर होगा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस पर मैं सदका करूं? फवल्लाही, अल्लाह की कसम, मा बैन लाबतैहा युरीदु अल-हरतैन, ये जो मदीने के दो पहाड़ है ना, अहलु बैतिन अफकर मिन अहलि बैति, मेरे घर वालों से ज्यादा कोई मुस्तहिक और फकीर नहीं है इन मदीने के दो पहाड़ों के दरमियान, मतलब इस मदीना की पूरी आबादी में मेरे घर वालों से ज्यादा कोई मोहताज नहीं है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं किस पर जाकर सदका करूं? समझ आई आपको? फदाहिकन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए, हत्ता बदत अन याबुहु, यहां तक के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक दाढ़े अनियाब दिखाई देने लगी। थुम्मा काला, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अतइम अहलका, जाओ जाकर अपने घर वालों को खिला दो। अतइम, अतइम हु, खिला दो इसको अहलका अपने घर वालों को। फिर इमाम साहब शरह करते हुए कह रहे हैं, अल-हर्रा, हर्रा से क्या मुराद है? अर्दुन तरकबुहा हिजारतुन सुदुन, हर्रा उस जमीन को कहते हैं जिसके पहाड़ यानी स्याही माइल होते हैं, स्या कलर के शरीर धूप की वजह से या किसी भी वजह से जो स्याही माइल जिस जगह जो पहाड़ होते हैं ना पत्थर जिसके, वो उसके लिए हर्रा का लफ्ज बोला जाता था। समझा कि ना आपको इस हदीस की? तो ये है जी कि अगर, अब मसला क्या साबित हुआ इससे कि अगर कोई रोजे की हालत में ये काम कर बैठे तो वो गुलाम आजाद करेगा। अब जाहिर बात है इस जमाने के अंदर भी गुलाम कहां से आजाद होंगे, तो फिर दूसरी अगर गुलाम आजाद नहीं कर सकता अदम मौजूदगी की वजह से या आदमी इस्तेआत की वजह से, तो फिर वो 2 महीने के लगातार रोजे रखेगा। अच्छा, ये तीनों काम याद रखिएगा, ऑप्शनल नहीं है कि इनमें से कोई भी कर ले। एक काम अगर ताकत नहीं रखता तो दूसरा करेगा, दूसरे की ताकत नहीं है तो तीसरा, आखिरी ऑप्शन है तीसरा। ठीक है जी, 2 महीने के लगातार रोजे रखने की ताकत नहीं, मतलब ये कितना शदीद गुनाह है रोजे की हालत में अपनी जरूरत पूरी करना, क्योंकि जब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रातें रखी हैं तो इंसान जो जायज वक्त है उसके अंदर अपनी जरूरत को पूरा करे, और रोजे की हालत में इस काम से रुके बचे इस काम से। और इसी वजह से तो उलमाए किराम ने कहा कि ऐसा शख्स जो अपने ऊपर कंट्रोल नहीं पा सकता वो रमजान के अंदर हर उस चीज से बचे जो उसे इस काम के करीब लेकर जाने वाले हैं।
سمجھے ہی آپ کو. اللہ اکبر. آگے چلتے ہیں جی. یہ چیپٹر 2, 3, 4, 5 احادیث ہیں اس چیپٹر کی. سفر کی حالت میں روزہ رکھنا, اور ہمارے پاس تقریباً 6 منٹ کا ٹائم باقی ہے, تو چلیں بتائیے آج پڑھیں اس کو یا آنے والے سیشن میں پڑھیں جی. باب الصوم فی السفر, کیونکہ ہمارے بھی اساتذہ کرام کبھی کبھار ہمیں یہ آپشن دیا کرتے تھے کہ نیا چیپٹر شروع ہو رہا ہے, آج شروع کرنا ہے یا آنے والے دن میں شروع کرنا ہے. تو دیکھتے ہیں جی. ماشاءاللہ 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 ماشاءاللہ, اللہ آپ سب کو اجر عطا کرے. شاید 5-7 منٹ کا ٹائم اوپر لگے گا اس چیپٹر کو مکمل کرنے میں. پہلے میں اس کا خلاصہ بیان کر دوں گا, اور پھر اللہ آپ سب کو اجر عطا کرے. ماشاءاللہ آپ میں سے صرف 2 لوگ ہیں جنہوں نے کہا نیکسٹ, اور باقی ماشاءاللہ جو 15 کے قریب لوگ ہیں سب کہہ رہے ہیں آج ہی پڑھیں. اللہ آپ سب کو اجر عطا کرے. بارک اللہ فیکم. یہ یقیناً ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے یقیناً ایسی ہی ہماری رغبت اور محبت ہونی چاہیے. اور چلیں یقیناً یہ میری ٹیم کے لیے آپ کی یہ محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو سیکھنا یہ قابل قدر ہے. تو انشاءاللہ ہم آج ہی پڑھتے ہیں. 5-7 منٹ کا ٹائم میں آپ سے اوپر لوں گا, اور اس میں ہم انشاءاللہ مکمل کریں گے. چیپٹر کا پہلے خلاصہ سمجھ لیجئے, سمری سمجھ لیجئے. روزہ رکھنا سفر کی حالت میں. اب قرآن مجید کے اندر اللہ رب العزت نے رخصت دے دی کہ فمن کان منکم مریضاً او علی سفر فعدۃ من ایام اخر, جو انسان مریض ہو یا سفر کی حالت میں ہو تو وہ دوسرے دنوں کی گنتی پوری کر لے. مطلب رمضان میں جتنے روزے رکھے وہ گنتی رمضان کے بعد کے مہینوں میں مکمل پوری کر لے. اب شریعت نے انسان کو رخصت دے دی. اب کوئی انسان یہ نہ کہے کہ جی اس زمانے کے سفر چونکہ مشقت والے ہوتے تھے, آج کے سفر چونکہ آسانی والے ہیں, اس وجہ سے رخصت ختم ہو گئی. نہیں, یاد رکھیے گا یہ رخصت مشقت اور آسانی کی بیس پر نہیں تھی. سمجھ آ گئی؟ اس طرح اگر ہوتا نا تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کچھ لوگ پیدل سفر کرنے والے تھے اور کچھ گھوڑے پر سفر کرنے والے تھے, اور پورا زادے راہ ان کے ساتھ ہوتا تھا. اونٹ کے اوپر ہودج ہوتا تھا, کمرہ نما چھوٹا سا ایک خیمہ نما ہودج ہے جی. اب وہ اس کے اندر سفر کو اتنا مشقت والا نہیں ہے, کوئی پیدل کر رہے اس کے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر ایسی بات ہوتی نا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے زمانے میں یہ بتا دیتے کہ جس کے لیے سفر مشقت والا ہے وہ ایسے کر لے, مشقت والا نہیں ہے تو ایسے کر لے. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. مطلقاً جب سفر ہے تو آپ کو یہ رخصت ہے کہ آپ روزہ چھوڑ سکتے ہیں. سفر ہے تو آپ کو یہ رخصت ہے کہ آپ روزہ چھوڑ سکتے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کوئی انسان یہ کہتا ہے کہ میں استطاعت رکھتا ہوں اگرچہ رخصت ہے سفر کی حالت میں روزہ چھوڑنے کی, لیکن میری استطاعت ہے میں روزہ رکھنا چاہتا ہوں. تو فقہائے کرام کے قول کے مطابق جو احادیث آگے آ بھی رہی ہیں کہ اگر کوئی روزہ رکھنا چاہتا ہے تو وہ روزے رکھ سکتا ہے, کیونکہ وہ یہ سمجھتا ہے کہ رمضان کے اندر اگر میں نے روزہ چھوڑ دیا تو رمضان کے بعد کے ایام میں روزہ رکھنا زیادہ مشکل ہو جائے گا, اور رمضان کی ایک ترتیب اور اس کی خیر و خیرات و برکات ساری چیزیں میں کیسے سمیٹوں گا. اللہ اکبر, سمجھا گی نا آپ کو. تو اس وجہ سے اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ میں روزہ رکھنا چاہتا ہوں تو ٹھیک ہے, وہ روزہ رکھے, کوئی حرج والی بات نہیں ہے, وہ روزہ رکھے. کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمیں سفر کی حالت میں روزہ رکھنے کا ثبوت بھی ملتا ہے. تو پھر علماء کرام نے کہا کہ وہی کہ اگر کسی کے لیے روزہ رکھنا اتنا مشقت کا باعث ہو گیا ہے کہ اس کو اپنی جان کا خطرہ پڑ گیا ہے, بے ہوشی تک چلا گیا یا نڈال ہو گیا, تو ایسے انسان کو چاہیے شریعت نے جب رخصت دی ہے تو عمل کر لے. اور ایک انسان یہ کہتا ہے کہ الحمدللہ میں برداشت کر سکتا ہوں, اور واقعتاً اس کی برداشت ہے, اس کی اپنی برداشت کی وجہ سے یا سفر کی سہولت کی وجہ سے, تو ٹھیک ہے وہ روزہ رکھ بھی سکتا ہے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر میں روزہ رکھا بھی. مسئلہ سمجھ آ گیا نا آپ کو. یہ اس چیپٹر کی پوری سمری ہے. اب ہم 5 احادیث کو پڑھ لیتے ہیں.
पहली हदीस हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला की है, अन हमजा तबना अम्र अल असलमी रजी अल्लाह अन्हु قال, ये हजरत हमजा बिन आमिर जो थे ना, इनके बारे में आया कि ये कसीर उस सियाम थे, कसरत के साथ ये नफली रोजे रखा करते थे और फर्जी रोजे तो जहर बात रखते थे। इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, असूम फी सफर, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं सफर में रोजे रखूं, वकान कसीर अस्सियाम, और ये कसरत से रोजे रखने वाले थे। फकाला, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, इन शिता फसुम, अगर तू चाहता है तो रोजा रख, व इन शिता फअफ्तिर, और अगर तू चाहता है तो रोजा इफ्तार कर, अगर तू चाहता है तो रोजा रख और अगर तू चाहते है तो रोजा इफ्तार कर। समझ आ गई ना आपको? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये ऑप्शन दे दी, मतलब ये तेरी मर्जी पर है, अगर सफर में आसानी से रख सकते हैं, तू रखना चाहते हैं तो तू रख ले, और अगर सफर में तू चाहते हैं कि मैं रोजा ना रखूं तो तू ना रख, इफ्तार कर ले, रोजा छोड़ दे। अगली हदीस हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु की काला, कहते हैं, कुन्ना नुसाफिरु मअ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सफर करते थे, फलम याइब सायमु अलल मुफ्तिर, तो रोजा रखने वाला इफ्तार करने वाले पर कोई ऐब ना लगाता कि वो देखो उसका रोजा नहीं है, साइम रोजा छोड़ने वाले पर कोई उंगली ना उठाता, ऐब ना लगाता, वाला अल मुफ्तिर वाला साइम, और ना ही छोड़ने वाला रखने वाले पर। समझ आ गई ना? ना ये उसको कुछ कहता ना वो इसको कुछ कहता, और यही होना चाहिए आज भी, क्योंकि रुख्सत है अगर किसी ने नहीं रखा तो ये ना कहें कि जी आज तो सफर इतनी आसान है क्यों नहीं रखा आपने। भाई आसान है, आपके लिए आसान है, शायद उस बेचारे को सहरी का मौका ना मिला हो, उसकी फ्लाइट ऐसी हो, उसका सफर ऐसे हो, तो सहाबा किराम भी एक दूसरे पर ऐब ना लगाते। तो इसे यह पता चलता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कुछ लोग सफर में रोजा रखा करते, कुछ ना रखा करते, ये उनको कुछ ना कहते, वो इनको कुछ ना कहते। अगली हदीस अन अबी दरदा रजी अल्लाह तआला अन्हु قال, خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ निकले, फी हर शदीद, शदीद गर्मी में, हर का मतलब गर्मी, حتى यहां तक कि इन कान अहदुना लयदाउ यदा वला रासी मिन शिद्दति हर, हम में से कोई एक उठता और अपने सर पर अपना हाथ रखता शदीद गर्मी की वजह से, शिद्दत अल-हर, वमा फीना साइमुन इल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अब्दुल्लाह इब्न रवाहा, और हम में दो ही लोगों का रोजा था, एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे हजरत अब्दुल्लाह इब्न रवाहा, बस हम में दो लोगों का रोजा था। इतनी मतलब शदीद गर्मी की हालत में भी कि हम अपने हाथों को अपने सर पर रख रहे थे कि धूप की शिद्दत कुछ कम हो सर पर, दो लोगों का रोजा था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अब्दुल्लाह बिन रवाहा। तो मतलब इतनी शदीद गर्मी में भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजा रखा, तो किसी की इस्तेआत है, बर्दाश्त है, तो वो रख सकता है। अन जाबिर इब्न अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हुमा قال, हजरत जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला की रवायत कहते हैं, कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी सफरीन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर में थे, फरा ज़िहामन, कुछ रश देखी, ज़िहाम किसको कहते हैं, कुछ लोगों का हुजूम, रश, फरजुलन, और एक शख्स को देखा, कद्दुल्ली लाली, जिस पर लोग साया कर रहे थे, उस पर साया किया गया था, फकाला, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, मा हाजा, ये क्या है, ये क्या हो रहा है, क्यों रश है, एक शख्स पर साया किया जा रहा है, क्यों, फकालू, तो उन्होंने कहा, साइमुन, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रोजे की हालत में है, फकाला, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लैस मिनल बिर्रि अस्सौम फी सफर, सफर की हालत में रोजा रखना कोई नेकी नहीं है, वली मुस्लिमीन, और मुस्लिम के अल्फाज क्या है कि अलैकुम बिरुख्सतिल्लाह अल्लती रख्खसा लकुम, तुम पर अल्लाह की रुख्सत है जो अल्लाह ने तुम्हें दी है, वो लाजिम पकड़ो। तो ये वही उसी हालत के अंदर है कि मतलब अगर किसी इंसान के लिए इतनी मुशक्कत हो गई है कि वो गिर पड़ा है और उसको पर साया किया जा रहा है, तो फिर ऐसी हालत के अंदर रोजा मुकम्मल करना ये कोई नेकी नहीं है, क्योंकि वाली नफसी का अली का हक, आपकी जान का भी आप पर हक है,
एक इंसान अल्लाह के हक को तो अदा करता है, रोजा रख रहा है, लेकिन अपनी जान की उसे कोई फिक्र नहीं है, तो इसका यह मतलब है कि वो तकसीर कर रहा है, कमी कर रहा है अपने नफ्स के हकूक की अदायगी में, तो उसे चाहिए अल्लाह की रुख्सत को ले ले। समझ आ गई ना आपको? चलिए जी, ये आखिरी हदीस है हमारे इस चैप्टर की जिस पर हमारी बात मुकम्मल हो रही है। عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في السفر فمن الصائم ومن المفطر। وہی حضرت انس بن مالک جن کی ابھی حدیث ہم پڑھ کر آئے ہیں کہ کوئی بھی ایک دوسرے پر عیب نہ لگاتا، وہ کہتے ہیں کہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں تھے۔ فمن الصائم، من یہاں بعض کے معنی میں ہے، تو ہم میں سے بعض روزے دار تھے اور ہم میں سے بعض مفطر تھے، مطلب روزہ چھوڑنے والے۔ قال، کہتے ہیں فنزلنا منزلا في يوم حار، تو ہم ایک جگہ پر اترے۔ کیا مطلب نزلنا منزلا؟ مطلب ہم نے پڑاؤ ڈالا، ہم نے ایک جگہ میں پڑاؤ ڈالا۔ اب ہم جب ہم نے اس جگہ میں پڑاؤ ڈالا، فی یوم حار، شدید گرمی کا دن تھا، واکثرنا ظلا، صاحب الکسائی، اکثرنا ذلن، سب سے زیادہ سائے والا ہم میں سے، ہم میں سے جو سب سے زیادہ سائے والا تھا نا، کون تھا؟ صاحب الکسا، وہ بندہ تھا جس کے پاس کوئی اپنا کپڑا، کوئی چادر وغیرہ ہے۔ فمنا من یتقی الشمس بیدہ، بعض ایسے تھے جو سورج کی دھوپ سے اپنے ہاتھ کے ذریعے بچ رہے تھے، مطلب اپنا ہاتھ رکھ کر دھوپ سے بچ رہے تھے۔ قال، حضرت انس کہتے ہیں، فسقط الصوام وقام المفطرون، ایک وقت ایسا آیا کہ جو روزہ رکھنے والے ہیں وہ گر پڑے اور روزہ چھوڑنے والے کھڑے رہے۔ روزہ چھوڑنے والے کیا ہوا؟ کھڑے رہے، مطلب وہ اٹھے، انہوں نے کیا کیا؟ فضرب الابری، اب چونکہ ان کا روزہ نہیں تھا، ان کی ہمت ہی تو انہوں نے خیمے لگائے، تو پھر خیمے لگا کر کیا کیا؟ وسقوا الرقاب، اور انہوں نے سقوا الرقاب، سواریوں کو پانی وغیرہ پلایا، جو سات جانور وغیرہ سواریوں وغیرہ ان کو پانی پلایا۔ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ذهب المفرطون اليوم بالاجر، آج کے دن جو اجر لینا وہ روزہ افطار کرنے والے لے گئے۔ ایک تو انہوں نے خیمے ہمارے لیے نصب کیے، دوسرے انہوں نے روزے داروں کی خدمت کی، اور تیسرا انہوں نے اللہ کی رخصت کو قبول کیا، روزہ نہیں رکھا، تو آج کے دن تو سارا کا سارا اجر روزہ چھوڑنے والے لوگ لے گئے، مفطرون۔ تو دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی کمال درجے کی حکمت ہے، مطلب روزہ چھوڑنے والے، اب جب روزے داروں کی یہ حالت ہو گئی ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں ان کی حوصلہ افزائی نہیں فرمائی، بلکہ جو روزہ نہ رکھنے والے ہیں ان کی حوصلہ افزائی فرمائی۔ اللہ، یہ کمال درجے کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت ہے۔ تو الحمدللہ اللہ کی توفیق سے ہم نے باب الصوم فی السفر، سفر کی حالت میں روزہ رکھنے کے باب کو مکمل کیا۔ تو انشاءاللہ آنے والے ہفتے میں جو ہمارا موضوع ہوگا وہ یہ ہوگا کہ جو رمضان کے روزے رہ جاتے ہیں بیماری کی ایام میں، یا عورت کی ماہانہ ایام میں، یا سفر وغیرہ کی وجہ سے، تو ان کو کب رکھا جائے گا۔ انشاءاللہ یہاں سے ہم آنے والے ہفتے میں شروع کریں گے۔ اب کچھ وقت آپ کے سوالات کی طرف آتے ہیں جو ہمارے موضوع سے متعلق ہیں۔ جمیل قریشی صاحب نے بڑا اچھا سوال پوچھا کہ اگر آپ دیکھیں کہ کوئی روزے دار شخص غلطی سے کچھ کھا پی رہا ہے تو کیا اس کو یاد کرانا چاہیے کہ تمہارا روزہ ہے؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اسے یاد نہیں کرانا چاہیے کیونکہ اللہ تعالیٰ کھلا رہے تو نہیں، یہ بات بالکل درست نہیں ہے۔ اگر وہ بھولا ہوا ہے، آپ نہیں بھولے ہوئے، تو آپ پر یہ لازم ہے کہ آپ اس کو یاد کروائیے۔ یہ جو اللہ کھلا پلا رہے یہ تب ہے کہ کوئی غلطی سے کھا پی گیا،
कोई गलती से खा पी गया, ठीक है, तो फिर ये है कि अल्लाह ने उसको खिला पिला दिया। देखिए अगर ये मतलब होता अल्लाह के खिलाने पिलाने का, फिर तो हम रोजे की हालत में खुद से जाकर लोगों को ये कहते कि खा लीजिए, शायद कोई भूल कर खा पी ले, हम अल्लाह की मेहमान नवाजी उसको पेश करें, नहीं ऐसी बात नहीं है, ना हम खुद दे सकते हैं और हमारे सामने अगर कोई खा पी रहा है। तो बकायदा फुकहाए किराम ने इस मसले की तरफ इशारा किया कि हमारा काम है, चूंकि वो भूला हुआ है, हम तो भूले हुए नहीं है, तो हमारा काम है अपने मुसलमान भाई को याद करवा देना। रमजान की कजा रोजे में भी सहरी का यही हुक्म है, बिल्कुल यही हुक्म है, सहरी की जाएगी और उन रोजों में भी सहरियों में बरकत है, हत्ता कि जो नफली रोजे रखे जाते हैं उनकी सहरियों में भी वैसी बरकत है जैसे कि फर्जी रोजों की सहरियों में, ठीक है। नफली रोजे की हालत में भी अगर कोई भूल कर खा पी लेता है तो वो भी रोजा मुकम्मल करेगा, उसको अल्लाह ने खिलाया पिलाया है, ये सिर्फ फर्जी रोजों के साथ खास नहीं है। अगर सफर में कोई मुशक्कत ना हो, रोजा रखना मुमकिन हो, तो तब भी रोजा छोड़ सकते हैं, जी बिल्कुल रोजा छोड़ सकते हैं, क्यों, क्योंकि ये अल्लाह की रुख्सत है, अगर कोई इस रुख्सत पर अमल करना चाहे तो वो जरूर कर सकता है। असद हबीब साहब का जो सवाल है, इसका सवाल वो जमील कुरैशी साहब के सवाल की रोशनी में गुजर चुका है कि अगर कोई भूल कर खा पी ले तो कह रहे हैं कि उसको मना नहीं करना चाहिए, आता कि वो सैर होकर खा पी ले और जब खा पी ले तो फिर उसे तौब नहीं है, बिल्कुल नहीं है, अगर कोई खा पी ले तो उसको बता दिया जाए। अगर कोई सदकाए फितर खुराक की सूरत में ना लेना ना ले तो पैसे देना सही है, यकीन जाने खुराक की सूरत में सदकाए फितर, मैं ये समझता हूँ अपनी अपने इस तजर्बे की रोशनी में, मैं तालिबे इल्म के खुराक का जो सदका है ना वो सही मानों में मुस्तहिक इंसान तक पहुंचेगा जो हक नहीं रखता और बाज़ औक़ात पैसों की लालच में आ जाते हैं जैसा अक्सर हमारे मुआशरे में होता है, तो ठीक है कोई खुराक नहीं लेना चाह रहा तो ना लें, जो लेना चाह रहे उसको दे दें, समझा कि ना, जो लेना चाह रहे उसको दे दें ताकि सही मानों में आपका ये सदका फितर मुस्तहिक तक पहुंचे, तो खुराक देने में ये हिकमत भी दिखाई देती है हमें। हाँ जी, बड़ा प्यारा सवाल आया कि आयात के वक्त का तायुन किस तरह होगा, कुछ आयात लंबी होती हैं कुछ छोटी, तो उलमाए किराम ने कहा जो मुतवस्सित आयात है, ना तो इसके अंदर मक्की सूरतों की आयात ली जाएंगी जो दो दो तीन तीन अल्फाज पर मुश्तमिल है, और ना मदनी सूरतों की आयात ली जाएंगी कि बाज आयात आधे आधे पेज पर है, जो दरमियानी आयात है मुतवस्सित औसत दर्जे की उनको लिया जाएगा, ठीक है जी। पीर और जुमरात के रोजे कजा रोजों की नियत से रख सकते हैं, तो जी बिल्कुल कजा रोजों की नियत से ये रोजे रख सकते हैं, अलबत्ता उन्हें जो अजर व सवाब है, अगर वो ये चाहते हैं कि उन्हें पीर और जुमरात का अजर व सवाब भी मिल जाए और फर्जी रोजे भी हो जाए, तो वल्लाहु आलम, उसमें उलमाए किराम ने कहा कि जो वो फर्जी रोजे रख रहे हैं इन दिनों के अंदर उसका ही अजर व सवाब मिलेगा। क्या रमजान, क्या कह रहे हैं, नफली रोजा किसी भी दिन रखा जा सकता है मंडे या थर्सडे के अलावा? जी बिल्कुल किसी भी दिन रखा जा सकता है, अहदीस के अंदर जो जुमे का दिन है सिर्फ जुमे के दिन को रोजे के लिए खास करना ये दुरुस्त नहीं है, अलबत्ता किसी भी दिन रखा जा सकते हैं। बहुत अच्छा सवाल पूछा सिस्टर्स में उन्होंने कि और ये जो जदीद फिकी मसाइल है ना उनके अंदर बकायदा ये सवाल होता है कि जो जो माहवारी के अयाम को रोकने वाली मेडिसन वगैरह यूज़ की जाती हैं, और सिर्फ रमज़ान के चैप्टर में नहीं हज वगैरह में भी सवाल होता है, तवाफ़ वगैरह करने के लिए सवाल होता है, तो देखिए उसके अंदर दो चीज़ें हैं। पहली चीज़ तो ये कि वो जो आप टेबलेट वगैरह यूज़ करें उसके कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं है, अगर तो उसके कोई नुकसान हैं तो किसी सूरत में उसका इस्तेमाल करना जायज़ नहीं है, और बाज़ ऐसे वाकयात सामने आए डॉक्टर्स ने बताए कि वाकयतन फिर प्रेगनेंसी पर या औरत की आने वाली ज़िंदगी पर उसका असर होता है, तो अगर कोई ऐसी चीज़ है कोई भी उसका साइड इफ़ेक्ट है तो उसके लिए जायज़ नहीं है ऐसी दवाई का इस्तेमाल करना। और दूसरा ये है कि वो उससे 100% इंसान की माहवारी रुके, औरत की माहवारी रुके उससे इस हालत के अंदर, अगर वो कुछ
उसकी ब्लडिंग वगैरह हो रही है या कुछ ना कुछ वो कुछ ना कुछ चीज निकल रही है, तो इस तरह वो मेडिसिन दुरुस्त नहीं होगी। ठीक है जी। जो पाकिस्तान से सऊदी अरब की तरफ सफर करता है और इसका रोजा हो तो जहाज के सफर सूरत देर से गुरूब होता है, तो इस सूरत में इफ्तारी का क्या हुक्म है? तो अल्हम्दुलिल्लाह ये इफ्तारी हम एक मरतबा कर चुके हैं। जहाज के अंदर वाकईतन सूरज बहुत देर से गुरूब होता है, तो जहाज जिस जगह से गुजर रहा है जब तक आपको सूरज दिखाई दे रहा है तब तक आप लोग रोजा इफ्तार नहीं कर सकते, और जब आपको सूरज दिखाई देना मतलब आप एक जगह से गुजर रहे हैं वहां पर अभी सूरज बिल्कुल गुरूब होने के करीब है, थोड़ी देर बाद जिस जगह पर पहुंचे अभी फिर वहीं पर है, थोड़ी देर बाद फिर वहीं पर है, और बाज़ औक़ात ऐसा होता है तो आप इंतजार करेंगे यहां तक कि जिस जगह से आपका गुजर हो रहा है और सूरज बिल्कुल गुरूब हो चुका है तो फिर आपकी इफ्तारी का वक्त होगा। ठीक है जी। और ये सिर्फ जहाज के सफर के साथ नहीं है, अगर आप ऊंची किसी जगह पर जाते जाएं ठीक है, तो वहां पर भी वहां पर और निचली जगह पर रोजे की इफ्तारी में वक्त का फर्क हो सकता है। जो रोजे लाशौरी के तौर पर छूटे हैं और गिनती भी मुमकिन नहीं है तो क्या किया जाए? तो अल्लाह से तोबा की जाए और आइंदा रोजे रखने की पाबंदी की जाए। ठीक है जी। चलिए जी, बारकल्लाहु फीकुम। अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन आपके तमाम सवालात भी हो चुके हैं। एक आधा सवाल कोई चैट में आया था गालबन कि वो क्वेश्चन आंसर में नहीं गुजरा, मैं देखूं अगर वो मुझे नज़र आ जाए, क्योंकि वो कुछ हाँ बड़ा अच्छा सवाल था, सिस्टर संजीदा है उनकी तरफ से, कि क्या मन्नत मांगी जा सकती है रोजे की कि फलां काम हो तो रोजे रखें? तो बिल्कुल मानी जा सकती है, बिल्कुल मानी जा सकती है मन्नत। और हमारे उस्ताज़े किराम कहा करते थे मन्नत को सिर्फ उस काम के साथ खास ना कीजिए कि ये काम हुआ तो फिर ही मैं रोजे रखूंगी या फिर ही मैं सदका करूंगी, बल्कि उस नेक काम को कर दिया करें उस इरादे से, इंशाल्लाह उस काम का अजर व सवाब भी है और आपका वो काम भी होगा जिसकी नीयत से आप ये नेकी का काम कर रहे हैं। ठीक है जी। तो मन्नत को सिर्फ इस चीज के साथ खास ना कीजिए कि हुआ तो करूंगी नहीं हुआ तो ना करूंगी, काम कर दिया करें, अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको तौफीक अता करें। चलिए जी ठीक है, अहसन अल्लाह इलैकुम। आने वाले हफ्ता भी हमारा किताबु सियाम का भी है, जो सवाल आपके आज के सारे सवालात हो गए हैं और बाकी जो कुछ मसाइल रह गए हैं तो इंशाअल्लाह वो आने वाले हफ्ते में नजर के और जो फौज शुदगान के रोजे रह जाए उन सारों की तरफ से आ रहे हैं। ठीक है जी। ये सिस्टर कश्माले हैं, वो कह रही हैं प्लीज उन्हें जवाब दिया जाए, लेकिन मैं उनका सवाल समझा नहीं। आप सिस्टर्स में से अगर कोई उस सवाल को एक्सप्लेन कर दे कि वो क्या कहना चाह रही हैं, चैट में जो सवाल आया है। सारे मोहतरम, शायद वो ये कह रहे हैं कि कभी बाज़ोखा ये होता है कि हम गुस्से में किसी चीज की कसम उठा लेते हैं कि हम ये काम बिल्कुल नहीं करेंगे, बाद में फिर वो पछता लेते हैं कि हमने ये कसम क्यों उठा ली। ठीक है। तो वो एक तो हमारे मौजू से मुतालिक नहीं है, रोजों के बारे में था, ठीक लेकिन है। कुरान मजीद के अंदर कसम के अहकाम मसाइल मौजूद हैं। ला युआखिदुकुमुल्लाहु बिललग्वी फी ईमानिकुम, अल्लाह रब्बुल इज्जत जो तुम्हारी लगव कसमी है ना, जो तुम मुंह से आदतन दे देते हो या गुस्से की हालत में कसम उठा लेते हो, मतलब जो आदत के तौर पर तुम कसम दे देते हो अल्लाह रब्बुल इज्जत उस पर तुम्हारी पकड़ नहीं करता। लाशौरी के अंदर जो तुम कसम उठा लेते हो लेकिन अल्लाह उस पर पकड़ करता है जो तुम्हारे पुख्ता इरादे से तुम कसम उठाते हो, चाहे गुस्से की हालत में या आम हालत में, पुख्ता इरादे से जो तुमने कसम उठाई अल्लाह रब्बुल इज्जत उस पर तुम्हारी पकड़ करता है और उसका कफारा कुरान मजीद में मौजूद है। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। तो अगर टीम की तरफ से कोई अनाउंसमेंट है तो आप प्लीज कर दीजिए, वरना इंशाअल्लाह हम मुकम्मल करते हैं। और आपके इल्म में कि आज हमारा 18वां सेशन था, जब हमारे 20 सेशन हो जाएंगे तो आप लोगों का रिजल्ट भी इंशाअल्लाह अनाउंस किया जाएगा, तो इस वजह से आप लोग क्विजेज के अंदर भी हिस्सा लेते रहें। हमारी क्विज की टीम बड़ी मेहनत के साथ पूरे लेक्चर को सुनकर सवालात को तैयार करते हैं। हमारे उस्तादजा, हमारी जो माशाल्लाह सिस्टर्स हैं हमारे साथ टीम में, वो पहले उन सवालात को तैयार करते हैं, फिर उसके बाद उन्हें गूगल लिंक के अंदर रखा जाता है, फिर आप लोगों से शेयर किया जाता है, आप लोग जवाब देते हैं, उन जवाब को फिर छांटी करके जो टॉप्स के जवाब उनको निकाला जाता है। तो ये सारी चीज़ें
यकीनन मेहनत तलब है, तो आप इनकी मेहनत का सिला एक तो आप दुआओं में याद रखें पूरी टीम को, और उसके साथ ये है कि क्विज को लाजमी हल किया करें, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको तौफीक अता करें। इंशाल्लाह आने वाले सेशन में किताबु सियाम को ही मुकम्मल करेंगे। अकूलु कौली हादा, अस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्बिन, वसल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मदिन वअला आलिही वसहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।